अस्सलाम वालेकुम गाइस, सुबह के 7 बज रहे और अभी हम निकल रहे हैं, तो आगे बताऊंगा कहाँ जा रहे हैं। जी तो दोस्तों, अभी हम पहुँचे किला सैफुल्ला और यहाँ पे नाश्ता करने के लिए रुके हुए। यहाँ से हम लोग जा रहे, तो सुबह मैंने आपको बताया नहीं कि हम कहाँ पे जा रहे हैं। हम जा रहे हैं इस्लामाबाद की तरफ। तो हम 4 बंदे यहाँ से कोयटा से निकले, कोई 3 घंटे के बाद हम लोग किला सैफुल्ला पहुँचे। तो देखते हैं क्या होता है आगे। जी तो हम यहाँ पे नाश्ता करने के लिए बैठे हुए। मेरे साथ मेरे दोनों पुप्पी के लड़के और मामू का बेटा भी बैठा हुआ है, तो आप लोगों को दिख। ये है मेरे मामू का बेटा सकलैन साहब, ये नवी साहब पुप्पी का बेटा, और ये एजाज साहब, ये भी पुप्पी का बेटा है। तो होटल के लिए, होटल वालों के लिए इंतज़ार कर रहे हैं कि चाय ले आए हमारे लिए नाश्ता।
ड्राइव करते जा रहे हैं। अगर कोई शॉट मिला आपको, कोई सुलेमान दिखाऊंगा और तख्ते सुलेमान दोनों दिखाऊंगा। जी तो दोस्तों, अगर आप देख सकते हो कि ये जो चोटी आपको सामने दिखाई दे रही है, ये कोई सुलेमान है, और ये जो आगे ये हमारे सामने छोटी सी पहाड़ियाँ है, ये सब कोई सुलेमान की रेंजेस में आती है। तो जी तो इस खूबसूरत से मकाम पे हमें पुलिस ने रोका हुआ एंट्री के लिए। पता नहीं किस चीज़ की एंट्री हो रही है, तो एंट्री करके मज़ीद शॉट्स आपके लिए ले लूँगा। काफ़ी खूबसूरत सी जगह है। यहाँ पे लैंड स्लाइडिंग की वजह से थोड़ा रास्ता ख़राब हुआ पड़ा है, तो ट्रैफिक क्लियर हो चुकी है। अभी हम जा रहे हैं यहाँ से। यहाँ पे मेरे ख्याल से अक्सर लैंड स्लाइडिंग होती रहती है, तो रास्ता भी जो है ख़राब है। So guys, this place is like kind of awesome and the drive is really good, and यहाँ पे जो है हम काफ़ी ड्राइव से जो है लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। It's like magical, like the video I'm making, I'm just trying to not make a video and enjoy the drive। जी तो दोस्तों, ये देखिए, आप भी देख सकते हो, काफ़ी खूबसूरत रास्ता है। इस तरह के शाहकार और कारनामे सिर्फ आपको पाकिस्तान में देखने को मिलेंगे, कहीं और पे नहीं मिलेंगे। ओवरलोडेड, काफ़ी ख़तरनाक, दूसरे ड्राइवर्स के लिए, रोड यूज़र्स के लिए काफ़ी ख़तरनाक। जी तो दोस्तों, अभी हम लोग यहाँ पे डेरा इस्माइल खान से आगे पहुँचे, और ये यहाँ से जो सीपेक का रास्ता है वो नया बना है। यहाँ से सीपेक का रास्ता शुरू हो रहा है। तो यहाँ पे एक छोटा सा होटल है, खाने के लिए हम लोग रुके, देखते खाने में क्या मिलेगा हमें, और खाना खा के फिर हम यहाँ से आगे निकलते।
जी तो दोस्तों अभी हम M14 मोटरवे पे चढ़ चुके हैं, जो कि इस्लामाबाद और लक्की मरवत वगैरह की तरफ जाएगी। और इंशाल्लाह हम कोई 3-3.5 घंटे में अगर हम नॉन स्टॉप जाएंगे तो इस्लामाबाद पहुंचेंगे। जी तो दोस्तों अभी हम पहुँचे तकरीबन 9:30 बज चुके हैं। तो यहाँ पे हम ठहरे हुए, अभी आपको दिखाता हूँ फ्रंट व्यू से। तो थोड़ी बहुत थकावट हो गई। रास्ता जो मैंने आप लोगों को दिखाया, उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगी। तो मज़ीद वीडियोस भी बनाता रहूँगा। इस्लामाबाद में जो कहीं भी हम जाएंगे कहीं घूमने के लिए, तो वीडियोस सारी आपके लिए अपलोड करके रखूँगा। तो देखते हैं। यस, और जी दोस्तों लाइक सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। ज़्यादा डिटेल्स में वीडियो नहीं बना सका क्योंकि रास्ता लंबा था। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।